गुड इवनिंग दोस्तों। जैसे कि बोलेरो पावर प्लस है, इसका जैसे एक्सीलेटर उठाने से दौड़ाने से कट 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 साउंड करता है। तो इसका हेड खुला था, तो नोजल इधर उधर हो गया, जिसका चक्कर में कटकटा रहा है और साउंड आ रहा है। तो इसका मार्जिन के हिसाब से नोजल नंबर निकाले, उसका जिस हिसाब से लगा हुआ है, एक में ये लगा हुआ है, दो में ये लगा हुआ है, तीन में ये नंबर लगा हुआ है, ये निकाले हैं। तो आइए अभी कोडिंग करते हैं और उसका बाद आपको बतलाते हैं साउंड बंद हुआ है कि नहीं। जहाँ तक है कि साउंड बंद हो जाएगा, कोडिंग का इसमें लोचा है। तो अभी हम कोडिंग करते हैं क्लियर। जैसे कि BAAYAK 3 नंबर में लगा हुआ है, लेकिन यहाँ 1 नंबर बतला रहा है। तो इसको फिर से हम कोडिंग करते हैं, नोजल नहीं खोलेंगे, यहीं से कोडिंग करके ये करेंगे। तो बने रहिए दोस्तों पहले 1 नंबर को कोडिंग करते हैं। जैसे कि दोस्तों अभी हम नोजल कोडिंग करके ट्रायल कर रहे हैं, तो अभी साउंड नहीं, बहुत ही अच्छा स्मूथ साउंड हो गया हुआ है। और ये जैसे कि दोस्तों कट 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 साउंड आ रहा था बढ़ाने से, जैसे मतलब गियर दे के जैसे उठाते थे कट कट साउंड करता था, वो प्रॉब्लम सॉल्व हो गया हुआ है। और जहाँ तक इसका कोडिंग का प्रॉब्लम था, कस्टमर बोल रहा था कि नोजल हमको लग रहा है नोजल खराब है, मेरा गाड़ी का नोजल चेंज कर दो। हम बोले नहीं भाई, इसका नोजल खराब नहीं, इसका कोडिंग का प्रॉब्लम है। और इसको कोडिंग कर दिए हैं और बहुत ही अच्छा स्मूथ अभी चल रहा, साउंड भी स्मूथ है। नहीं तो पिकअप का भी ट्रबल हो रहा था, कभी कभी पिकअप छोड़ता था। तो दोस्तों ये काम तो हो गया सक्सेसफुल। अब नेक्स्ट वीडियो के लिए कुछ काम करेंगे, कोई गाड़ी पे वीडियो बनाएंगे।